आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में लिकअप सिरप के बारे में बताएंगे कि लिकअप सिरप होता क्या है। आप लोगों ने कभी ना कभी तो इस ब्रांड का नाम सुना होगा, लिकअप सिरप। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो जो हम लोगों का जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, जो उसमें बलगम जो भरा रहता है, उसको साफ़ करने के लिए लिकअप सिरप का उपयोग किया जाता है। और बता दें कि ये छाती में जो जमाव होता है उसका इलाज करने के लिए इसका यूज़ होता है। वे मिकोलाइटिक नामक दवाओं के एक समूह से संबंधित है जो बलगम को तोड़कर काम करते हैं ताकि खांसी को बाहर निकालना आसान हो। इसलिए खांसी के इलाज के लिए इस दवा को कफ सिरप में मिलाया जाता है। लिकअप सिरप टैबलेट और लिक्विड के रूप में मार्केट में आसानी से मिल जाता है। गोलियां आमतौर पर दिन में 3 बार या भरपूर मात्रा में पानी के साथ भोजन के बाद ली जाती है। अब हम लोग जानते हैं लिकअप सिरप का उपयोग कब किया जाता है। तो आपको बता दें, लिकअप सिरप का उपयोग जैसे कॉमन कोल्ड सिम्टम हो, जैसे किसी व्यक्ति को सर्दी या खांसी के लक्षण दिखाई देते हैं तो वहाँ यूज़ होता है। इन्फ्लुएंजा फ्लू में भी यूज़ होता है और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो इन्फेक्शन होता है वहाँ यूज़ होता है। अब जानते हैं लिकअप सिरप के साइड इफ़ेक्ट क्या है। अगर कोई पेशेंट इस सिरप को लेने के बाद उसको क्या क्या साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं तो आपको बताना चाहते हैं। उसको नोज़िया भी हो सकता है, उसको वोमिटिंग भी आ सकती है और उसको एब्डोमिनल पेन भी हो सकता है। उसके बाद उसको डायरिया भी हो सकती है और स्किन में रैशेस पड़ सकते हैं। तो ये थे उसके साइड इफ़ेक्ट। अब इसके डोज के बारे में बात कर लेते हैं। मान लीजिए कोई पेशेंट है और वो लिकअप सिरप का यूज़ करना चाहता है, डॉक्टर से ने उसको प्रिस्क्रिप्शन में लिखा है और उसने ले लिया है, तो वो कैसे यूज़ करेगा। तो दिन में 2 बार ले सकता है 10 ml, और 10 ml जो कैप होता है उससे वो ले सकता है। और ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो वो दिन में 3 बार भी ले सकता है, इससे ज़्यादा वो नहीं ले सकता है। थोड़ा आराम हो जाए तो इसे दोबारा ही ले और एकदम से आराम हो जाए तो इसे बंद करते हैं। वो दवा भूल गए हों तो उसको क्या करते, कैसे लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, आइए इसके बारे में जानते हैं। तो ये याद रखें कि अगर कोई दवा अगर छूट जाती है या छूटी हुई खुराक को छोड़ दिया जाना चाहिए। अगर आपकी अगली खुराक के लगभग टाइम हो, अगर आपके पास टाइम हो कि हमको अगली खुराक जो है लेना है, मेरे पास टाइम है कि मुझे 3 टाइम का हमको खुराक लेना है और तीनों टाइम में से अगर मेरे पास सुबह का ले लिए हैं और दोपहर का छूट गया है, तो दोपहर में जो हम लोगों का जो खुराक रहेगा वो हम लोग जैसे 2 या 3 या 4 बजे उसके बीच ले सकते हो। बाकी हम लोग रात में 10 बजे ले सकते हैं आराम से। और अधिक मात्रा में डोज लेने के बाद अपने डॉक्टर से जो है संपर्क करना चाहिए। अब आइए हम लोग जानते हैं अगर लिकअप सिरप काम कैसे करता है। तो आपको बताना चाहेंगे, लिकअप सिरप एक सिंथेटिक सेक्रेटोलिटिक एजेंट के रूप में कार्य करती है जो नेचुरल को रेस्पिरेशन को बलगम को साफ करने में मदद करती है। यह रेस्पिरेशन में गंभीर बलगम को प्रोडक्शन को बढ़ाता है और कफ की चिपचिपाहट को कम करता है, जो सीलिया को रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से बलगम को साफ करने में मदद करता है। लिकअप सिरप के इंस्ट्रक्शन के बारे में जानते हैं कि इसका इंस्ट्रक्शन क्या क्या होता है। जब भी आप एक से अधिक दवा लेते हैं या इसे किसी अन्य खाद्य पदार्थ या पेय पदार्थों के साथ मिलाने पर इंस्ट्रक्शन होने का खतरा रहता है, जैसे कि शराब के साथ इंस्ट्रक्शन। शराब का सेवन करने से पहले वो अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें कि ये मेडिसिन लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। दूसरा, ये दवा एंटीबायोटिक के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। ये थी हमारी छोटी सी जानकारी लिकअप सिरप के बारे में। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू वेरी मच।